हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ। आप प्लीज़ उसका रिप्लाई मुझे कमेंट के थ्रू कीजिएगा। फ्रेंड्स, ये मेरे पे एक वॉशिंग मशीन है। इसमें आप देखा होगा आपने, जब आप कपड़े वॉश करते हो तो इसमें से ना एक साउंड आ रही है, खरड़ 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 खरड़। क्या कोई मुझे बता सकता है ये कैसे फिक्स किया जा सकता है ये साउंड, और ये किस चीज़ की आ रही होगी फ्रेंड्स? एंड आई थिंक ये साउंड मे बी जो कपड़े वॉश हो रहे हैं उनकी हो या कुछ और हो। प्लीज़ आप बताइए। लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स, एंड कमेंट ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स।